बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज रात से हफ्ता 17 अगस्त और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क के बहुत सारे इलाकों में मज़ीद तूफ़ानी मानसून बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत-ए-हाल के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से मूसलाधार बारिशों के सिलसिले जारी हैं। पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा बारिश भक्कर और इस्लामाबाद में 64 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। नाजरीन, आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मौजूदा सिलसिले के ज़रिए असर बारिशों की शिद्दत और फैलाव में तेज़ी से इजाफा होगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज रात से हफ्ता एतवार 17-18 अगस्त के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध समेत मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान। इस दौरान मुख्तलिफ इलाकों में 50 से 100 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा शदीद बारिशों के बायस अर्बन फ्लडिंग, लैंड स्लाइडिंग, नदी नालों में तग़यानी और सैलाबी सूरत हाल का खतरा भी है। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, इस सिलसिले के बाद अगस्त के आखिर तक मुल्क भर में वक्फे से मानसून बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे। तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, बदेन, ठट्ठा, थरपारकर, मीरपुर खास, सांगड़, नवाबशाह से लेकर सखर, लाड़काना, जैकबाबाद तक सुबह सिंध के ज़्यादातर इजला में, लसबेला, बेला, अवारान, खुजदार, नसीराबाद, जाफराबाद, झल, मकसी, सिब्बी, कोहलू समेत बलोचिस्तान के बहुत सारे इजला में, जबकि इसी दौरान कश्मीर, पिशावर, बनोकोहाट, डेरा इस्माइल खान, मर्दान, सवाबी, हरीपुर, दीर, चित्राल, सवात समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा और चोलिस्तान, रहीम यार खान, मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान, साहिवाल, मियाँ वाली, फैसलाबाद, सरगोदा, लाहौर, गुजरांवाला गुजरात, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, जहलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट समेत सुबह पंजाब की तकरीबन तमाम डिवीजन्स और तमाम इजला में भी ज़्यादातर मकामात पर गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। मतलब अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।